नमस्कार दोस्तों, 10 मिनट किचन में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए सूखी खांसी सही करने का एक घरेलू उपचार लेके आई हूँ। ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। दोस्तों, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। इससे हमारे हर नए वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचेंगे। दोस्तों, इस नुस्खे की एक खासियत और है कि आपको बाज़ार से कुछ भी नहीं लाना है। सब चीज़ें आपकी किचन में ही मिल जाएंगी। हमें ज़्यादा चीज़ों की तो ज़रूरत ही नहीं है। तो आइए देख लेते हैं। दोस्तों, आपने देखा होगा कई बार ऐसी खांसी हो जाती है कि खांसते खांसते मुंह लाल हो जाता है। एक एक मिनट तक खांसी आती रहती है, खांसी रुकती ही नहीं है। तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। मैं आपको एक ऐसा घरेलू उपचार बताऊंगी जो सारी चीज़ें आपके घर से ही निकल जाएंगी और ज़्यादा सामान की ज़रूरत नहीं है। आपको एक भी पैसा खर्च करना नहीं पड़ेगा और फ़ायदा बहुत होगा। डॉक्टरों की दवाइयाँ खा खा के एक बीमारी तो सही होती है और दूसरी 10 बीमारियाँ और तैयार हो जाती हैं। हमारे बड़े बुजुर्ग लोग इतना डॉक्टरों के पास नहीं जाया करते थे, तब इतनी सुविधाएं नहीं थीं, तो हमारे यहाँ घरेलू उपचार ही किए जाते थे। आज मैं आपको सूखी खांसी का बहुत ही कारगर इलाज बता रही हूँ, जिसमें ना कुछ खर्चा और ना कोई नुकसान। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होता है, चाहे आप कितनी बार भी ले लें। तो देखिए, उसके लिए मैंने ये अदरक का टुकड़ा लिया है। ये पूरा टुकड़ा काम में नहीं लेना है, इसमें से 2 इंच का टुकड़ा हम तोड़ लेंगे। हमने जो अदरक का टुकड़ा तोड़ा है उसे हम अच्छी तरह से छील के साफ कर लेंगे। हमने छिलका उतार के इसको अच्छी तरह से धो लिया है। दोस्तों, सूखी खांसी सही करने का ये रामबाण इलाज है। कोई नुकसान भी नहीं, कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं। सूखी खांसी बहुत कष्ट देती है। ऐसा लगता है कि छाती में कफ जमा हुआ है जो निकल ही नहीं रहा, हिल ही नहीं रहा। खांस खांस के मुंह लाल हो जाता है, सांस रुक जाती है। तो अब हम इस अदरक के टुकड़े को भून लेंगे। आइए आपको दिखाते हैं इसे कैसे भूनना है। इसके लिए हम गैस जला लेंगे और जो टुकड़ा हमने छील के तैयार किया है इसको इसके ऊपर भून लेंगे। भूनते समय गैस के फ्लेम को मीडियम रखेंगे। इस अदरक के टुकड़े को हम उलट पलट के भून लेंगे। एक साइड से ये भुन गया है, अब हम इसकी साइड चेंज करके भी इसे भूनेंगे। दोस्तों, ये अदरक बहुत अच्छे से भुन गई है। देखिए, इसका कलर चेंज हो गया है और ये अंदर तक गर्म हो गई है। दोस्तों, अदरक खाने के हमारे स्वास्थ्य के लिए क्या क्या फ़ायदे हैं, ये वीडियो मैंने अलग से भी अपने चैनल 10 मिनट किचन पर अपलोड कर रखा है। आप YouTube पर जाके देख सकते हैं। ये अदरक का टुकड़ा अच्छे से भुन गया है। अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इस गरम गरम टुकड़े को हल्दी पाउडर में डाल देंगे और अच्छी तरह से इसके चारों तरफ हल्दी लपेट लेंगे। दोस्तों, हल्दी बहुत गुणकारी है क्योंकि हल्दी के अंदर एंटी फंगल, एंटी बैक्टीरियल और एंटी ऑक्सीडेंट गुण होते हैं जो आपकी खांसी को बहुत राहत देंगे। अब ये थोड़ा ठंडा हो गया है। ये देखिए, इसके चारों तरफ हल्दी अच्छे से लग गई है।
अब हल्दी लगे हुए इस टुकड़े को आप जिनके दांत हैं वो आधा काट के खा लें और मुंह में इसे घुमाते रहें। धीरे धीरे इसे चबाएं, धीरे धीरे इसका रस अंदर लें। अगर आप इसे चबा के पूरा खा सकते हैं तो आप खा लें, नहीं तो इसका रस चूस के जो बचेगा, वेस्ट बचेगा, उसे आप बाहर थूक भी सकते हैं। लेकिन जो लोग दांत से काट के नहीं खा सकते हैं वो चाकू से काट के भी आधा टुकड़ा मुंह में रख के कुचल कुचल के खा सकते हैं। लेकिन जिनके दांत नहीं हैं वो आधा टुकड़ा अदरक कूटने वाले इमाम दस्ता में रख के कुचल लें और कुचल के मुंह में रख लें और धीरे धीरे उसका रस चूसें। दोस्तों, ये नुस्खा ऐसा है कि पुरानी से पुरानी सूखी खांसी को सही कर देता है। पहले ज़माने में हमारी दादी नानी उन्हीं चीज़ों से दवाइयाँ बना देती थीं जो कि रोज़मर्रा की ज़िंदगी में काम में आती थी। दोस्तों, ये सूखी खांसी की रामबाण दवा है और इसमें आपका एक भी पैसा खर्च नहीं होगा। दोस्तों, अगर आपको हमारा ये नुस्खा पसंद आया है तो कमेंट्स लिख के ज़रूर बताइए और जाने से पहले वीडियो को लाइक करना ना भूलें। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। शीघ्र ही मिलेंगे एक और नई जानकारी लेकर। तब तक आप अपना ध्यान रखना। बाय बाय।